एक गांव में मोहन नाम का लड़का रहता था। एक दिन वो रास्ते से जा रहा था। रास्ते में घायल चिड़िया देखी। उसने चिड़िया को उठाया और देखा चिड़िया घायल थी, लेकिन जैसे ही मोहन चिड़िया को उठाया चिड़िया उड़ने लगी। मोहन उड़ते चिड़िया को देखने लगा और चहक कर धन्यवाद कहा। आकाश में उड़ने लगे। फिर मोहन के मन में कुछ याद आया। मोहन मुस्कुराया और उड़ते चिड़िया को देखा और समझ गया कि सहायता करना मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है। और चिड़िया उड़ने लगी।